तो हेलो गाइज, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि रूबिक्स क्यूब का एक नया पैटर्न बताऊंगा। तो जैसा जैसा मैं करता जा रहा हूँ आप लोग वैसा कीजिए। तो सबसे पहले आप लोगों को यू प्राइम करना है, फिर एल प्राइम, फिर यू प्राइम, फिर एफ प्राइम कीजिए, फिर आर छू, फिर बी प्राइम, ये देखिए बी प्राइम, फिर आप लोगों को आर करना है, फिर एफ, फिर यू, फिर बी छू, फिर यू, फिर बी प्राइम, फिर एल, फिर यू प्राइम, फिर एफ, फिर यू, फिर आर और फिर से एफ प्राइम। तो ये देखिए गाइस, ये नया पैटर्न है, देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है। तो गाइज, आप लोगों को अगर रूबिक क्यूब सॉल्व करना नहीं आता तो आप लोग मुझे कमेंट कर देना, मैं आप लोगों को बता दूंगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।